बिजनेस आइडिया चाहिए जो सिंपल भी हो और जिसकी डिमांड भी हो। मैं लेकर आई हूँ एक नया बिजनेस आइडिया जो कि हेल्थ और टेस्ट दोनों को कंबाइन करता है। कफ लॉलीज। ये बेसिकली हर्बल कैंडीज होती हैं जो कि कफ और थ्रोट को सूट करती हैं। जैसा कि आप जानते हैं कि मार्केट में लोग हर्बल और नेचुरल प्रोडक्ट्स को ढूंढ रहे होते हैं, तो ये कफ लॉलीज ऐसे ही लोगों के लिए परफेक्ट है। आप नेचुरल इंग्रेडिएंट्स जैसे कि जिंजर, हनी, टर्मरिक या मेंथॉल यूज कर सकते हैं और इन कफ लॉलीज को आप लोकल मार्केट या ऑनलाइन सेल कर सकते हैं, लेकिन क्यूट पैकेजिंग के साथ। लो इन्वेस्टमेंट, हाई डिमांड और रिपीटेड कस्टमर्स गारंटीड। अब बताओ, अगर तुम्हें कैंडी मिले जो तुम्हारी खांसी को दूर करे तो खरीदोगे ना? फॉलो मी फॉर मोर आइडियाज।